प्राइस में बेस्ट ब्रांड होम थिएटर, तो फिर बने रहिए मेरे इस वीडियो में लास्ट तक। हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आप सभी को अपने सिलेक्ट अनबॉक्सिंग चैनल पे। आज मैं इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूँ FND 203 का मल्टीमीडिया होम थिएटर और करने जा रहा हूँ इसका अनबॉक्सिंग और इसका साउंड टेस्ट करके आपको दूंगा बेस्ट रिव्यू और इसका मार्केट प्राइस भी बताऊँगा। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। ये रहा हमारा FND होम थिएटर का बॉक्स और चलिए करते हैं इस बॉक्स का अनबॉक्सिंग। देखते हैं इस बॉक्स में क्या है। यहाँ पे एक वारंटी कार्ड है और इस होम थिएटर का 2 साल का वारंटी है। और यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल है, कैसे यूज़ करना है ये पूरा लिखा हुआ है इसमें इंग्लिश में, डायग्राम के साथ एक्सप्लेन भी किया हुआ है। और यहाँ पे एक ऑक्स केबल दिया हुआ है, इसको मोबाइल से आप कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। ये रहा हमारा पहला सैटेलाइट। चलिए निकालते हैं इसको प्लास्टिक से बाहर। ये देख सकते हैं इसका डिज़ाइन, इसका वायर भी काफ़ी अच्छा है, इसको माउंट भी कर सकते हैं आप। अब इसको करते हैं साइड में। और ये रहा हमारा दूसरा सैटेलाइट, ये देख सकते हैं सेम है। अब चलिए निकालते हैं हम सब वूफर को बॉक्स से बाहर। ये निकाल लिया। चलिए बॉक्स को करते साइड में। ये रहा हमारा सब वूफर, ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छा डिजाइन का है, पूरा ब्लैक कलर में है ये। और ये रहा हमारा वॉल्यूम कंट्रोलर और ये ब्लू लाइट इंडिकेटर और ये 4 इंच का बास ड्राइव है। और ये रहा हमारा मेन स्पीकर। ये पावर ऑन ऑफ का स्विच है और ये बास कंट्रोलर है। यहाँ ऑक्स केबल इसको यहाँ लगा सकते हैं और ये बास कंट्रोलर है। और ये हमारा मैन वायर। अब चलिए इस दोनों सैटेलाइट्स को सब वूफर में कनेक्ट कर देते हैं और आपको हम ऑन करके दिखाते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है और इसका देते हैं बेस्ट रिव्यू। बस बने रहिए मेरे वीडियो में। ये दोनों सैटेलाइट हमारा सब वूफर से कनेक्ट हो चुका है। चलिए इसमें पावर दे के देखते हैं। इसमें देखिए पावर ऑन कर दिया है। ब्लू लाइट यहाँ इंडिकेट कर रहा है, यहाँ देख सकते हैं। चलिए ऑक्स केबल को हम सब वूफर से कनेक्ट कर देते हैं। ये कनेक्ट हो गया। अब आप एक मोबाइल को यूज़ कर लेते हैं ऑक्स केबल में कनेक्ट करके और कुछ सॉन्ग आपको बजा के हम सुनाते हैं और इस साउंड को भी चेक करते हैं।
प्राइस 1399 रुपये है। और ओवरऑल देखा जाए तो इस हिसाब से 1399 रुपये का सबसे बेस्ट होम थिएटर ये है, क्योंकि ब्रांडेड होम थिएटर है, इसका वारंटी भी काफ़ी अच्छा है, 2 साल का वारंटी है और इस हिसाब से इसका साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। मेरे हिसाब से अगर आपको कम लो प्राइस में अच्छा होम थिएटर चाहिए तो आप यही एफ&डी का होम थिएटर को लें। और आपको इसका साउंड क्वालिटी कैसा लगा, आपको ये होम थिएटर कैसा लगा, आप कमेंट करके प्लीज़ बताएं। और ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दें और इसी तरह के अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के लिए मेरे सिलेक्टर अनबॉक्सिंग चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।